बेंगली टेस्ट को आपण मानक स्वागत। आज आपण को बेंगल रो आउ गोटे ट्रेडिशनल रेसिपी बनै के देखैबी। एठी देखंतु मु भाकुर माछ 4 पीस नै छी। एटा पिठी माछटा किंतु पीस बहुत बड़ बड़ थिला, एति बड़ बड़ पीस थिला, सेति पई मु ताको मझिरु दुई फाळ कर देइची। एटा को कलिकता रे कातला माछ बोली कहती, एटा को कातला कहती। तो ये रेसिपीर ना होची कातला कालिया। ए कातला कालिया मु आज आपन को बनै के देखैबी। प्रथमे मु ए माछरे लुण हळदी देई माछटा प्रथमे आमे भाजी नबा। माछटा भाजी सारला परे मु बाकी प्रिपरेशन आपन को देखैबी। प्रथमे लुण हळदी देई माछटा को भाजी नउची। देखंतु मो माछरे लुण हल्दी भल भाव मिसई देइछि। प्रथमे याकु भाजी नबा। चलंतु याकु भाजी की बाकी प्रिपरेशन को जिबा। देखंतु माछटा भाजीबा पई मु इठी कढ़ाई रे तेल गरम होबा को रखी देइछि। तेलटा गरम हो जाइछि। एते भितरे माछ पीस गुडी को दे देबी। ए माछ को बेसी पढ़ा करके भाजीबानी, एकदम पूरा एकदम लाल लाल होबनी। आपको सामान्य भाजी के ढाकर नबा। देखो माछटा गोटे साइड भजा हो उल्टे दबा। ये भाव में सब माछ गुड़ी को फ्राए कले भी एमती हल्का ही भाजा, बेसी भाजबानी। माछटा बेसी कड़ा भजा हो गले खाइला बेले भल लगे। विशेषकर यही रेसिपी माछ कड़ा भाजिले भल लगे, से अल्प ही भाजा। माछटा दुई साइड भजा हो जाए या बाहर कर नेबी। आउ बाकी दुई पीस अच्छी भाजी नेबी। ये भाव में देखंतु मु सब माछ गुड़िक एमती भाजी नहीं। मुझे कढ़ाई ही तरकारीटा कर नेबी। देखंतु तेल मु बहुत तेल थिला, मु किछि तेल बाहर कर नेछि। एबे ता भितरे प्रथमे दुईटी सुखिला लंका दे देबी। गोटे तेजपत्र 2 खंड करके रखिछि ताकू दे देबी। गोटे दालचीनी रो टुकड़ा ताकू दे देबी। आउ 4टा इलायची दे देबी। टिके पटपट करनबा को मु पूरा सरू सरू करके स्लाइस करके रखिछि ताकू दे देबी। भल भाव में लाल लाल करके भाजा। गैस फ्लेमटा लोरे ही रखी। पियाजटा बहुत भल भाव में भाजी गला। मुझे किसी अदा रसुण और गोटे सुखिला लंका पेस्ट करके रखी देदेवी। ये मु गोटे मीडियम साइज पियाज ग्रेट करके रखी देदेवी। गोटे मीडियम साइज टमाटो ग्रेट करके रखी देदेवी। एबे सब मसला को भल भाव में कषि नवा। एबे ए मसला भितरे मु दे देबी किछि गुंड मसला दोची, किछि जीरा गुंड देबी, किछि धनिया गुंड दोची, गोटे चमच काश्मीरी रेड चिली पाउडर आउ दूसरी किसी रेगुलर रेड चिली पाउडर। लंकाटा अवश्य आपण अनुजाई ने, कारण मुझे सुखिला लंका भी गोटे पकई। एवं लंका गुंड भी पकाऊँगी तो बेसी राग हो जाए, तो लंकाटा निश्चित भाव में आप स्वाद अनुजाई ने। जदि हल्दी गुंड गुंड मसलाटा भी देकी आगे भल भाव में मिसई दबा। आगे समय कषि नवा। हल्दीर कंचा स्मेलटा पड़ेब। देखो ये मसला आमर कषि गला। एबे भितर मुझे दही फेंटिक रखी देदेवी। आपको भल भाव में कषा जिते समय पर्यंत तेल छाड़ी न जाए। ये रेसिपीटा बहुत टेस्टी होता है खावाई। यहाँ कोलकाता प्रायतः समस्त बाहाघर भोजर मेन्यू यहाँ निश्चित भाव में इंक्लूड थाए। यहाँ बहुत टेस्टी होता है।
खाइबा पई एटा घरे आपण माने मध्ये बने के ट्राई करंतु। ए समय रे भितरे सामान्य टिके चीनी दे दोची। देखंतु आजिरो एबे तेल छाड़िलानी मसलाटा हमर भल भाव में कषि गलानी। ए टाइम रे आ भितरे पानी ऐड कर दबा। स्वाद अनुजाई लुण ऐड करदेवी। लुण मु पर्यंत पकई नथिली कारण पानीटा दबा परे अनुमानटा ठीक आसे। एई रेसिपी रे झोल बेसी रुहेनी, एटा ग्रेवीटा बहलिया बहलिया होता है। तो से मुझे पानी देची। झोलटा जो फुटी उठो ता भीतर माछ गुड़िक दबा। देखु झोलटा फुटी उठिलानी। एबे भितर माछ गुड़िक देदबा। सब माछ गुड़िक मुझे गैस फ्लेमटा हाई रे रखी। आपको 5-7 मिनिट ढांकणा घोड़े देवी। 5-7 मिनिट हो गला। चलतु देखी नवा आमर भाकुर माछ कालिया बा कातला कालिया केमती होईची। देखंतु कलरटा केते सुंदर देखा जाउची। गोटे रिच फ्लेवर आदेरो आसुची। आउ झोलटा भी केते बहलिया हो जाइची। एथिरे एमती ही झोल रुहे। आउ बेसी एथिरे झोल रुहेनी। ए समय रे किछि गरम मसला गुंड ऐड कर देबी। एटा मोर होममेड गरम मसला। ए गरम मसलाटा देले तार रियल टेस्टटा आसी थाए। आपको टिके मिसई दबा। देखंतु केते सुंदर देखा जाउची। এই তরকারিটা ଆପଣମାନେ ମଧ୍ୟ ଘରେ ବନେଇକି ଟ୍ରାଏ କରନ୍ତୁ। ଦେଖିବେ ଗୋଟେ ରିଚ୍ ଟେଷ୍ଟ ଆଧିରୁ ଆସିଥାଏ। ଏଇଟା ବହୁତ ରିଚ୍ ହେଇଥାଏ ଖାଇବା ପାଇଁ। ଆଉ ଟେଷ୍ଟଟା ବି ସେମିତି ହେଇଥାଏ। ଗ୍ୟାସ୍ର ଫ୍ଲେମ୍ଟା ମୁଁ ବନ୍ଦ କରିଦେବି। ଆଉ आपको ଗୋଟେ ଜାଗାକୁ ବାହାର କରିନେବି। ଆମର ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛି ଭାକୁର ମାଛ କାଲିଆ ବା କାତଲା କାଲିଆ। देखंतु रेडी कर नहीं आमर भाकुर माछ कालिया बा कातला कालिया जहाँ भी आपण कहे बहुत टेस्टी होता है खाइबापी। घरे बनातु ट्राए करूँ। कमेंट सेक्शन रे जनइबे रेसिपीटी केमती भल लगी वीडियो रे गोटे लाइक करदेवे।